पहले का डोर, ये सेकंड डोर है। तो यहाँ से कटिंग करके और ये भी न्यू डालना पड़ा। अंदर का सारा कुछ अभी खुला हुआ है ताकि काम अच्छा से हो। तो ये रिनॉल्ट की ट्रैवर है और ये एक्सीडेंट होके आई है, वो भी डेंट पेंट के लिए। देख सकते हो कितना ज़बरदस्त मार हुआ इसमें, बहुत तगड़ा डैमेज हुआ है। ये पूरा दब गया है दोनों डोर और नीचे का रनिंग पैनल भी दब गया है। ये रिनॉल्ट की ट्रैवर है और बिल्कुल नई है, फ्रेश कंडीशन में है। ये धूल मिट्टी डस्ट बहुत ज़्यादा गंदा है, इसीलिए ऐसा लग रहा है। तो देख सकते हो कंडीशन कैसा है। डोर तो खुल जा रहा है, देखो रनिंग पैनल नीचे का वो पूरा दब गया है। डोर खुल जा रहा, लग जा रहा है। ये भी डोर ठीक रहा है, ये देखो बहुत ज़बरदस्त हुआ है। ऐसा लग रहा है कोई बड़ी गाड़ी इसको सटा दी है बहुत तगड़ा से। इतना ज़बरदस्त हिट हुआ है कि बीच का जो पिलर होता है वो भी थोड़ा सा दबा जैसा लग रहा है। मिरर भी इसका टूट के निकल गया है। तो अब इसका डेंटिंग काम चलेगा, सारा कुछ खुलेगा, इसका क्या क्या चेंज होगा, न्यू लगेगा, रिपेयर होगा, जो भी है सारा कुछ मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद पेंटिंग काम कैसा होगा वो भी आप देखना। और इसका डेंटिंग काम चल रहा है जैसा आप देख सकते हो। ये देखो ये है न्यू डोर और ये भी है न्यू, मतलब दोनों डोर चेंज होगा। और इसका ये रहा पहले का डोर, ये सेकेंड डोर है। तो बहुत ज़्यादा इसमें डैमेज हुआ इसीलिए इसको चेंज करना पड़ा। और ये रहा फर्स्ट डोर, ये भी बहुत ज़्यादा डैमेज है, ये भी चेंज करना पड़ा। और इसका अंदर का पेड, कांच, ये सब जितना भी डोर बीडिंग जो भी है दोनों डोर का सही है। अब इसका डेंटिंग काम चल रहा है। डेंटिंग काम होने के बाद इसको पेंटिंग करेंगे सेम कलर, और कलर होने के बाद इसका जो डोर में जितना कांच है और जो जो ये सब है सारा कुछ इसमें फिट होगा और पहले की तरह इसको रेडी करके देंगे। और इसका रनिंग पैनल का जो मैं लिया था, दिखाया था आपको, ये देखो रनिंग पैनल भी मंगाना पड़ा इसको यहाँ से कटिंग करके, और ये भी न्यू डालना पड़ा। तो अभी इसका फाइनल डेंट नहीं हुआ कंप्लीट, ये सब पूरा अच्छा से पूरा कंप्लीट होगा डेंट। और डेंट होने के बाद फिर पेंटिंग काम चलेगा। और अंदर का सारा कुछ अभी खुला हुआ है ताकि काम अच्छा से हो और कुछ डिस्टर्ब ना हो। सीट भी हटा दिए, सेकेंड सीट और ये फर्स्ट सीट, सारा कुछ खुला हुआ और इसका डेंटिंग काम चल रहा है। तो अब डेंटिंग कंप्लीट होने के बाद मिलता हूँ फिर। सो दोस्तों ये ड्राइवर का डेंट कंप्लीट हो गया है और देख सकते हो इसमें पेंटिंग काम शुरू हो गया है। जैसे यहाँ पे जॉइंट था, ये पीस नीचे का रनिंग पैनल न्यू लगा है इसमें। तो ये जो कटिंग था यहाँ से और सेट किया गया, तो ये जॉइंट था, यहाँ पे पुटिंग डाला हुआ है और यहाँ पे भी पुटिंग डाला हुआ है। और देख सकते हो यहाँ पे भी पुटिंग डाला हुआ है। तो ये जो जहाँ पे पुटिंग दिख रहा है वो जॉइंट था, वहाँ से कटिंग करके उसको सेट किया गया और बहुत तगड़ा से ये डेंट हुआ पूरा फिनिशिंग के साथ। अब इसको जल्दी से रेडी करेंगे और रेडी करने के बाद फिर इसमें कलर भी करेंगे। और ये रहा डोर, ये है फर्स्ट डोर और वो है सेकंड डोर। ये दोनों डोर न्यू है। वहाँ पे थोड़ा बहुत डेंट था, जो ट्रांसपोर्टिंग में थोड़ा बहुत हुआ है डेंट, तो वहाँ पे भी पुटिंग डाल के उसको सही कर दिए हैं। और डेंट होने के बाद इसको पूरा जा रहे जल्दी से रेडी करेंगे और जल्दी से रेडी करने के बाद फिर इसको कलर करेंगे। सो अब कलर कैसा होता है, सो दोस्तों आप देखना पूरा लास्ट तक वीडियो।